फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे साथियों। आज फ्री था और बाइक बनाने के लिए आया था। बमनी में बाइक बनाने के लिए दे दिया और मेरे भाई के साथ चाय पी रहा था। देखिए तो हम लोग अभी बमनी में चाय पी रहा हूँ। तो साथियों, आप लोग कल का ब्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा। कल हौदौदी का ब्लॉग दिया था मैंने। और साथियों, मेरा चैनल को आप लोग बहुत सारा प्यार दुलार आशीर्वाद दीजिएगा। और मैं अभी चाय पी रहा हूँ, यहाँ से घर निकलूँगा, बाद में आप लोगों से मिल रहा हूँ। ओके, हम लोग चाय पी लिए और चाय पी के होटल के बाहर में थोड़ा सा बैठे हुए हैं। और होटल का कारीगर है मेरे भाई है, इसका नाम है सिरा, आम बागान में घर है। और ये मेरा चैनल का सब्सक्राइबर है और बहुत सारा कमेंट्स करते हैं साथियों। तो सिरा को दिल से धन्यवाद। और मेरे भाई है नाथन, ये देखिए नाथन जी है। आज उसका R15 नहीं लाया है, डिस्कवर लेके आया है, तो कल उसका R15 भी आ जाएगा। ये हमारा सेंटर का नाम सपन शॉपिंग सेंटर है। और आसपास घर भी दिखा दीजिए थोड़ा। ये हमारा मार्केट है। भैया का वीडियो लाइक करिए और शेयर करिए और कमेंट करिए। वीडियो कैसा लगता है कमेंट में बताइए। और हमारा भी एक चैनल खुलने वाला है नया। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वेलकम वेलकम, यूट्यूब फैमिली में वेलकम कर रहा हूँ। थैंक यू। ओके, सिरा को बहुत बहुत धन्यवाद। अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं और उधर का आप ब्लॉग लोग को वीडियो दिखा रहे अच्छा हैं। लगे तो लाइक करो एंड शेयर करो और कमेंट करो। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, थैंक यू। ओके, थैंक यू थैंक यू। देखिए दोस्तों, बाइक बनाने दे दिया। ये मेरा TVS, ये मेरा TVS बनाने दे दिया हूँ। कल इसको ले जाऊँगा। और बमनी में मेरे सबीर भाई गैरेज खुला हुआ है। और ये सबीर गैरेज देखिए, अभी सबीर खेल रहा है, ये देखिए सबीर खेल रहा है और बाइक बनाने दे दिया। अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं। ओके, बने रहिए और मिलते हैं आपसे। चलो दोस्तों, घर जा रहा हूँ। बाइक साइड बनाने दे दिए। अभी मैं फ्री घर जा रहा हूँ।